चिट्टे ने चिट्टे ने 12 ये पिंचेस किस तरह है? ये वाली वाइट वाली 1500 जी। ये रिंग नेक आ गए भाई टेम है। क्या रेट है भाई? ये ब्रीडर पेयर हैं सारे। नंबर बता दें अपना भाई। 0316170605। ये ठीक हो गया भाई। ये भाई के पास रिंग नेक मौजूद हैं, ब्रीडर पेयर हैं। अगर किसी ने भाई ने लेना हो तो इस नंबर पर रब्ता कर लें।